अंधेरी रात में जब सड़कें सूनी थीं, एक आदमी तेजी से अपने घर की ओर बढ़ रहा था। तभी एक काली बिल्ली रास्ते में आकर बैठ गई। उसकी हरी आंखें चमक रही थीं, जैसे वह कुछ कहना चाह रही हो। आदमी ने उसे अनदेखा कर आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन बिल्ली ने उसके पैर पकड़ लिए। अचानक सड़क के कोने से एक रहस्यमयी परछाई निकली। कोई उसका पीछा कर रहा था। जैसे ही वह आदमी पीछे मुड़ा, बिल्ली ने छलांग लगाई और अंधेरे में छिपे व्यक्ति पर हमला कर दिया। उसकी आंखों से एक चमकदार नीली रोशनी निकली और वो परछाई गायब हो गई। आदमी स्तब्ध रह गया। वह बिल्ली कहाँ से आई थी और यह सब कैसे हुआ? जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो बिल्ली गायब हो चुकी थी। क्या वो सिर्फ एक आम बिल्ली थी या कोई रक्षक